कौन क्या हाल है? सब खैरियत होंगे दोस्त, ठीक हो? कैसे हो? ये आज लेके आया है मेरा बेटा ट्रैक्टर ट्राली। इसको अब करेंगे अनबॉक्सिंग। ये शहर गया था, लेके आया। चावटिया में ट्रैक्टर ट्राली थी। हाँ चलो सही है, इसको करेंगे अनबॉक्सिंग। देखते हैं कैसा है। ये आ गया ट्रैक्टर ट्राली, ये देखो, चेक करो। वाह वाह, ये इसकी ट्राली। ये है ट्रैक्टर ट्राली, लग गई इसके पीछे। अब चलाएगा। हला ट्रैक्टर, हला ट्राली, ट्रैक्टर हला। ये चला रहा है दोस्तों, देखो बहुत खुश हो रहे हो। हाँ ट्रैक्टर ट्राली भलो है दोस्तों। पसंद आई तो इस छोटे के लिए सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को दबा दो।